أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهله الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين دعاء سلامتي امام زمان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صلوات على محمد وعلى حاضرین گرامی قدر مختصر گفتگو کے لیے قرآن کریم کی جس آیت کو سرنام کلام کے طور پر پیش کیا گیا سورہ مبارکہ آل عمران قرآن مجید کا تیسرا سورہ ہے ترتیب کے اعتبار سے اور اس کی آیت نمبر ہے 31 موضوع سخن انشاءاللہ ان پانچ دنوں کے اندر جو ہمارا رہے گا وہ اس عنوان سے ہے کہ اصحاب امیر المؤمنین مولا متقیان کے وہ اصحاب باوفا وہ اصحاب کے جنہوں نے امیر کائنات سے کسب فیض حاصل کیا امیر کائنات کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارا اور امیر کائنات کے پیغام کو ہم تک پہنچانے کی کوشش کی جن کی مدح سرائی پیغمبر نے کی جن کی مدح سرائی خود امیر کائنات نے کی جن کی مدح سرائی ائمہ طاہرین علیہ السلام نے کی اور یہ خود موضوع اس بات کی دلیل ہے کہ فقط صحبت کا ہونا کافی نہیں ہے بلکہ ائمہ کی محبت کا ہونا بھی کافی ہے بے شمار ایسے افراد تاریخ میں گزرے ہیں کہ جو صحبت میں ضرور رہے ہیں لیکن نہ اہل بیت کے موہب تھے نہ اہل بیت کو ان سے محبت تھی نہ اہل بیت نے کبھی ان کا ذکر کیا نہ انہوں نے کبھی اہل بیت کا ذکر کیا یہ تاریخ کے وہ کردار ہیں کہ جنہوں نے اہل بیت کا ذکر کیا اور ان کا ذکر اہل بیت اطہار نے کیا قرآن کریم اس انداز سے ارشاد فرما رہا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی کہ حبیب ان سے کہہ دیجئے کہ جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم خدا کو دوست رکھتے ہیں ہم خدا سے محبت کرتے ہیں فاتبعونی ان سے کہہ دیجئے کہ میری اتباع کرو یعنی اس رسول کی اتباع کرو اگر اتباع کی تو کیا ہوگا یحببکم اللہ خدا تم سے محبت کرے گا ویغفر لکم ذنوبکم تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا واللہ غفور الرحیم
परवरदिगार आलम मगफ़रत करने वाला भी है, रहम करने वाला भी है। अब हज़रात कुरान करीम की इस आयत के ज़ेल के अंदर अगर हम देखने की कोशिश करें, एक दावा इंसान का है, पैगंबर उस दावे के लिए एक क्वेश्चन रेस कर रहे हैं कि तुम्हें ये काम अंजाम देना है। नतीजा क्या होगा कि जो तुम दावा कर रहे थे उसका नतीजा तुम्हें नज़र आएगा। तुम दावा करते हो खुदा से मोहब्बत का, अगर खुदा से मोहब्बत का दावा करते हो तो रसूल की इत्तबा करो। रसूल की इत्तबा करोगे तो अब तक तुम दावा करते थे कि खुदा तुमसे, तुम खुदा से मोहब्बत करते हो, तुम ये दावा करते थे, लेकिन रसूल की इत्तबा की तो परवरदिगार तुमसे मोहब्बत करेगा। यानी अभी तक तुम तालिब थे, रसूल की इत्तबा के बाद तुम मतलूब बन जाओगे। यानी अभी तक तुम दावा करते थे कि मैं खुदा से मोहब्बत करता हूँ, रसूल की इत्तबा के बाद खुदा तुमसे मोहब्बत करेगा। और इस मोहब्बत का समारा क्या है, इस मोहब्बत का नतीजा क्या है? इस मोहब्बत का नतीजा ये है कि वह यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम, वो तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। वल्लाहु गफूरुर रहीम, और परवरदिगार आलम माफ़ करने वाला भी है, रहम करने वाला भी है। इस आयत के ज़ेल के अंदर अइमा तहरीन की बेशुमार रिवायतें नज़र आती हैं। इसी आयत के ज़ेल के अंदर छठे इमाम इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जुमला नज़र आता है कि खुदा से मोहब्बत का दावा, रसूल की इत्तेबा और खुदा की मोहब्बत, इन तमाम चीज़ों से मोहब्बत परवरदिगार, इससे मकसूद क्या है? मौला फरमाते हैं कि देखो, दीन की बुनियाद मोहब्बत के ऊपर ही है, दीन की बुनियाद मोहब्बत के ऊपर है। फिर इस अंदाज से इरशाद फरमाए, हल दीनो इल्ल हुब्बे वल बुग्स, दीन या तो मोहब्बत का नाम है या नफ़रत का नाम है, दीन इसके अलावा कुछ भी नहीं है, या मोहब्बत का नाम है या नफ़रत का नाम है। दलील क्या है? कलेमा जो पढ़ते हैं उस कलेमे के अंदर मोहब्बत भी है, नफ़रत भी है, इकरार भी है, इनकार भी है। ला इलाहा इल्लल्लाह, पहले इनकारी कर रहे हो, नफ़रत का इजहार कर रहे हो कि कोई नहीं है, मगर है तो फ़कत परवरदिगार आलम की ज़ात है। तो दीन मोहब्बत और नफ़रत के अलावा कुछ नहीं है। फिर मासूम फरमाते हैं कि देखो, मोहब्बत किससे है? मोहब्बत हम अहले बैत से है, नफ़रत हम अहले बैत के दुश्मनों से है। अगर मेयार ये है तो तुम सही सालिम दीन के ऊपर बाकी हो। इसीलिए पैगंबर ने इशारा फरमाया, मीज़ानुल हिकमा आयतुल्लाह री शहरी ने इस पूरी रिवायत को दर्ज किया है मोहब्बत के उनवान के अंदर, कि जब पैगंबर से सवाल किया गया इसी उनवान से कि खुदा का मुहिब कैसे बना जाए, का उस वक्त तक नहीं बन सकते कि जब तक तुम अपनी जानो माल को इस अंदाज से हमारे सामने सरेंडर न करो, जब तक तुम्हारी जानो माल हमारी जानो माल के मुकाबले पर आए तो हमारी जानो माल को अपनी जानो माल पर मुकद्दम समझो। कि अपना माल, अपनी औलाद, अपनी जायदाद, ये सारी की सारी चीज़ें जब अहले बैत के सामने रखो तो सरेंडर करो कि ये सारी की सारी चीज़ें कुर्बान है अहले बैत अतहार की ज़ात अक़दस पर। जब तक हमारी ज़ात, हमारी मोहब्बत, हमारी सारी मोहब्बत तुम्हारे सामने मुकद्दम ना हो जाए, उस वक्त तक तुम खुदा की मोहब्बत को पा नहीं सकते। खुदा की मोहब्बत को पाना है तो हमारी मोहब्बत को कायनात की हर चीज़ के ऊपर फौकियत दो। ये वो किरदार है जो इस आयत के ज़ेल के अंदर पैगंबर ने पहुंचाने की कोशिश की। अब अगर इसी को मैं जोड़ूं अपने मौजू के साथ कि खुद छठे इमाम सादिक आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस अंदाज से इशारा फरमाते हुए नजर आते हैं कि मौला अपनी गुफ्तगू के अंदर, आज जो हमारा गुफ्तगू का किरदार रहेगा और कल भी शायद कुछ हद तक तारीख का वो किरदार के जिसको हम सलमान फारसी के नाम से जानते हैं। आप वाकया सुनते हैं, नाम आप सुनते हैं, लेकिन ये वो हस्ती हैं कि जिनको अहले बैत ने एडमायर किया है, ये वो हस्ती हैं कि जिनका ख़ास तौर पर अहले बैत ने मकाम मकाम पर तस्किरा किया है। कि रावी के जुमले हैं कि मैं छठे इमाम की खिदमत में मौजूद था, मौला बार बार तस्किरा करते थे, और जब भी पैगम्बर का तस्किरा आता था मौला बार बार सलमान फ़ारसी का या सलमान मोहम्मदी, मासूम का जुमला है, छठे इमाम की खिदमत में किसी ने कहा कि सलमान फ़ारसी, मौला ने कहा ला तकूलु सलमान फ़ारसी, सलमान फ़ारसी ना कहो,
بلقل سلمان المحمدی، یہ کہو کہ سلمان محمدی، سلمان کے جس کی نسبت محمد مصطفیٰ سے ہے۔ کہا مولا آپ بار بار حضرت سلمان کا تذکرہ کرتے ہیں، کیوں کر بار بار حضرت سلمان کا تذکرہ کرتے ہیں؟ مولا کوئی خاص وجہ ہوگی، کوئی سبب کہ سلمان کا تذکرہ آپ کرتے ہیں؟ اپنی بات کو جوڑتے ہوئے اس جملے سے کہ جو پیغمبر نے ارشاد فرمایا کہ تم خدا کی محبت تک اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے کہ جب اپنی محبت پر ہماری محبت کو مقدم نہ کرو، ہمارے مال کو تمہارے مال پر مقدم نہ کرو، ہماری اولاد کو تمہاری اولاد پر مقدم نہ کرو، ہماری نفوس کو اپنے نفوس پر مقدم نہ کرو، اپنی ساری چیزوں کے مقابلے پر ہماری ذات کی امپورٹنس تمہارے سامنے ہونی چاہیے۔ کہا مولا بار بار سلمان کا تذکرہ کیوں کرتے ہیں؟ مولا نے کہا کہ میں کیوں کر نہ کروں، سلمان وہ نام ہے کہ جس کا تذکرہ میرے آبا و اجداد کرتے ہوئے آئے، اور سلمان کے اندر تین خاصیتیں تھیں جن کی وجہ سے میں بہت محبت کرتا ہوں، سلمان سے بار بار تذکرہ کرتا ہوں۔ کہ وہ تین خاصیتیں کیا تھیں سلمان کے اندر؟ کہ پہلی خاصیت یہ تھی کہ سلمان نے اپنی خواہشات کو علی کی خواہشات کے مقابلے پر ختم کر دیا۔ سلمان نے اپنی خواہشات کو علی کی خواہشات کے مقابلے پر ختم کر دیا۔ کیا مطلب ہے؟ کہ سلمان کی کوئی خواہش ہوتی تھی، علی کی کوئی خواہش ہوتی تھی، سلمان یہ دیکھتے تھے کہ علی کی کیا خواہش ہے، میری خواہش کی کوئی ویلیو ہی نہیں۔ سلمان نے اپنی ذات کو علی کی ذات کے سامنے سرنڈر کر دیا۔ اس لیے مجھے سلمان کی ذات پسند ہے کہ اس نے کبھی اپنی خواہش کو نہیں دیکھا، بلکہ یہ دیکھا کہ علی کی خواہش کیا ہے، علی کی اتباع کے اندر، علی کی اطاعت کے اندر سر تسلیم خم کر دیا۔ کہ دوسری خاصیت کیا ہے سلمان کی؟ کہ سلمان کی دوسری خاصیت یہ ہے، حب الفقراء و اختیارہ علی صاحبہ، محبت کرتے تھے فقراء سے، محبت کرتے تھے فقیروں سے، ان لوگوں سے کہ جو معاشرے کے مستضعف تھے۔ اب یہاں پر مستضعف کے معنی جو ضعیف قرار دے دیے گئے، ہمارے معاشرے میں مختلف عنوان دے دیے جاتے ہیں، وہ جو معاشرے کا ضعیف طبقہ ہے فقر و ناداری کے اعتبار سے، سلمان پسند کرتے تھے، ان کے ساتھ بیٹھتے تھے، دولت والے کے مقابلے پر ان کو ترجیح دیا کرتے تھے، ان سے گفتگو کیا کرتے تھے، ان سے محبت کیا کرتے تھے۔ کہ یہ دوسری صفت تھی۔ اور پھر کہ تیسری چیز جو سلمان کی ہمیں بہت پسند ہے، جس کے سبب ہم سلمان کا تذکرہ کرتے ہیں، وہ کیا ہے؟ حب العلم والعالم۔ سلمان علم سے محبت کیا کرتے تھے، عالم سے محبت کیا کرتے تھے۔ اور اگر دیکھا جائے تو یہ ساری کی ساری چیزیں سلمان کس در سے لے رہے تھے؟ اس در سے لے رہے تھے کہ جس در کو مدینۃ العلم کہا جاتا ہے، مدینۃ العلم کہا جاتا ہے۔ کہ سلمان اپنی خواہشات کو چھوڑ دو، علی کی خواہش کو دیکھو۔ پیغام کیا دیا جا رہا ہے؟ کہ جب تم اپنے کاموں کو دیکھو اور اپنے مولا کے کاموں کو دیکھو، تو یہ دیکھو کہ آیا تمہارے کام اپنے مولا کے کام سے میچ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، تمہاری زندگی اپنے مولا کی زندگی پر ہے یا نہیں، ان کی خوشی میں خوش رہو، ان کے ناراض ہونے میں ناراض رہو، ان کے دوست سے دوستی رکھو، ان کے دشمن سے دشمنی رکھو۔ یہی پیمانہ ہے جو پروردگار عالم نے دیا ہے۔ کہ پیغمبر کا ایک صحابی پیغمبر کی خدمت میں آتا ہے، رسول کی خدمت میں آنے کے بعد ایک مرتبہ سوال کرتا ہے، یا رسول اللہ مجھے کوئی نصیحت فرمائیے۔ مشہور معروف روایت ہے، یا رسول اللہ مجھے کوئی نصیحت فرمائیے، اور پیغمبر کا جملہ ہے، دوستی کرو تو خدا کے لیے کرو، دشمنی کرو تو خدا کے لیے کرو۔ بہت سمپل سا جملہ ہے، معاشرے کے اندر رائج جملہ ہے۔ کسی کو اگر نصیحت کرنی ہے تو شاید اس سے بہتر کوئی جملہ نہیں ہوگا۔ لیکن کچھ ہوتے ہیں جو پیغمبر کے پاس آتے ہیں سیکھنے کے لیے، کچھ ہوتے ہیں جو آتے ہیں صرف پوچھنے کے لیے۔ سیکھنا اور پوچھنا الگ ہوتا ہے۔ ہمارے معاشرے کے اندر بھی ایسے طبقات موجود ہیں، جب آپ کسی کے پاس جا کر سوال کرتے ہیں، ایک مرتبہ سوال کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ سوال کیا جا رہا ہے اور اس سے مطلوب جو ہے وہ سیکھنا ہے، کہ میں پوچھ رہا ہوں، مجھے جواب ملے گا، میں سیکھوں گا، اس بات کو اپنی زندگی کا حصہ بناؤں گا اور چلا جاؤں گا۔ ایک مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ انسان پوچھتا ہے کہ اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ میری مرضی کا جواب مجھے مل جائے، میری مرضی کا جواب مجھے مل جائے۔ ایک بہت امپورٹنٹ نقطے کی طرف لانا چاہ رہا ہوں کہ جو معرفت والے افراد ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ انسان اس لیے پوچھتا ہے کہ اس لیے پوچھوں کہ میری مرضی کا جواب ملے۔ ہمارے معاشرے میں بھی ایسے افراد ہیں، علماء سے سوال کیا جائے گا، کچھ ایسے ہیں جو سوال کریں گے، پوچھیں گے، سیکھیں گے، چلے جائیں گے، کچھ ایسے ہیں جو اپنی مرضی کا جواب چاہتے ہیں کہ اگر نہ ملا تو کہتے بھائی ہماری پارٹی والا نہیں ہے، ہمیں سمجھ میں نہیں آیا، نہ جانے کیا جواب دے رہا ہے۔ پیغمبر کے پاس آ کر سوال کر رہے ہیں، یا رسول اللہ نصیحت کیجیے، اور پیغمبر کہہ رہے ہیں کہ دوستی کرو خدا کے لیے،
दुश्मनी करो खुदा के लिए। साहिब मारिफत साहबी एक मरतबा कहता है या रसूल अल्लाह, बहुत ही प्यारा जुमला है, मेरी दोस्ती खुदा के लिए हो, मेरी दुश्मनी खुदा के लिए हो, लेकिन या रसूल अल्लाह मुझे कैसे मालूम चले कि मेरी दोस्ती खुदा के लिए है, मेरी दुश्मनी खुदा के लिए है? क्या कोई पैमाना है, क्या कोई मेयार है? पैगंबर ने कहा अभी जो मस्जिद के अंदर आएगा वही मेयार परवरदिगार है, अभी जो मस्जिद में आएगा वही मेयार परवरदिगार है। अमीर कायनात मस्जिद में दाखिल हुए, पैगंबर ने अपने अंगुश्ती का इशारा किया मौलाए मुत्तकियान की जानिब और कहा कि देखो यही मीज़ान परवरदिगार है, इसके दोस्त को दोस्त रखना, इसके दुश्मन को दुश्मन रखना, इसके दोस्त को दोस्त रखना, इसके दुश्मन को दुश्मन रखना। और फिर पैगंबर ने एक स्टेप को या आगे बढ़ के बतलाया, याद रखो अली को दोस्त रखना चाहे तुम्हारे बाप का कातिल क्यों ना हो, अली के दुश्मन को दुश्मन रखना चाहे तुम्हारा बाप क्यों ना हो। ये वो मैयार है जो पैगंबर खत्मी मर्तबर ने दिया है। इत्तेबा की मंजिल क्या है? दोस्ती हो, दुश्मनी हो, अहले बैत के दोस्तों से दोस्ती हो, अहले बैत के दुश्मनों से दुश्मनी हो, मेयार परवरदिगार ये है। क्या सलमान ने अपनी जिंदगी के अंदर अपने आप को सरेंडर किया है अमीर कायनात की जात के सामने कि जहां देखा कि मेरी ख्वाहिश है, सबसे पहले ये देखा कि मेरे मौला की क्या ख्वाहिश है? और यही इताअत की वो मंजिल है जहां पर परवरदिगार आलम हमें देखना चाहता है, यही इताअत की वो मंजिल है। अकबर व बीरबल आप लोग सुनते रहते हैं, तारीख ने बेशुमार वाकयात दर्ज किए हैं। अकबर बादशाह है, वजीर है दूसरा उसका। एक मरतबा अकबर आया खाना खाने के लिए। सिर्फ मिसाल देकर समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि हम अपनी ज़िंदगी के अंदर अहले बैत अतहार को किस अंदाज से फौकियत दें। कि अकबर मौजूद है, खाना खाने के लिए आया है, वज़ीर भी साथ में मौजूद है। खाने में क्या बना है? खाने में बना है बैंगन। बैंगन सामने लाया गया, अकबर के सामने बैठते हुए वज़ीर ने तारीफ़ें करना शुरू की कि ये तो गोया ताज है सब्जियों का, इसका जायका बहुत अच्छा होता है, इससे बेहतर सब्जी तो मैंने खाई ही नहीं है। खुश करने के लिए कि बादशाह खुश हो जाए, बादशाह ने पहला निवाला लिया है और एक मरतबा थूक दिया, खाया ही नहीं, पसंद नहीं आया। अब यहाँ पर बात ये नहीं है कि सब्ज़ी पसंद की जाए ना की जाए, एक दूसरे मुद्दे की जानिब लेके जाना चाह रहा हूँ। सब्ज़ी पसंद नहीं आई, थूक दी, फौरन स्टेटमेंट चेंज हो गया वज़ीर का कि यार ये कैसी है, इसका शक्ल भी काला है, इसका जायका भी ख़राब है, ये चीज़ समझ में आती ही नहीं है। देखने वालों ने कहा कि भाई ये क्या माजरा है, खाने से पहले तक तारीफ़ों के पुल बांधे थे, खाने के बाद स्टेटमेंट चेंज हो गया, बुरी लगने लगी सब्ज़ी, वो जिसकी तारीफ़ें कर रहे थे वो ज़्यादा बुरी लगने लगी, जिसका जायका तक नहीं चखा था, जिसकी तारीफ़ें कर रहे थे कि बहुत अच्छी होती है, अब ये समझ में नहीं आ रही। उसने मुस्कुरा कर जवाब दिया कि भाई देखो मेरी निगाहें मेरे मालिक के चेहरे पर थी, मेरी निगाहें मेरे मालिक के चेहरे पर थी, अगर उसे पसंद आ जाती तो मुझे भी पसंद आ जाती, और उसे पसंद नहीं तो मुझे भी पसंद नहीं। क्या बस अपनी ज़िंदगी के अंदर अहले बैत को वो मैयार बना लो कि पसंदीदगी और नापसंदीदगी का मैयार तुम्हारा अहले बैत के अतार होने चाहिए, कि अहले बैत जिसे पसंद करे वो तुम्हारी ज़ात के अंदर आ जाए, अहले बैत जिसे दूर रखे उससे दूर हो जाओ। का सलमान ने अपनी ज़ात को कभी भी अली की ख्वाहिश के सामने मुकाबले पर लाकर खड़ा नहीं किया, देखा अली की ख्वाहिश क्या है, अली की ख्वाहिश के सामने अपनी ख्वाहिश को सरेंडर कर दिया। ये सलमान की ज़ात है। फ़कीरों से मोहब्बत की, सलमान वो है जो मदीने की गलियों में लोगों के साथ बैठकर खाना खाते हैं, कोई सवाल करे साहबी रसूल हो, क्या रसूल ने ही तो सिखाया है कैसा करो। सलमान वो है जो दर इल्म को दोस्त रखते हैं। अब मासूम का अजीब जुमला है, इल्म दोस्ती के एतबार से खुद पैगंबर का जुमला इस अंदाज से इशाद फरमाते हुए नजर आए पैगंबर। और यह जुमला किसने कोट किया? अमीरुल मोमिनीन ने। रावी का नाम है अजबक बिन नबाता, सफीनतुल बिहार के अंदर यह रिवायत मौजूद है। अजबक बिन नबाता कहते साल तो अन अमीरुल मोमिनीन अन सलमान, मैंने अमीरुल मोमिनीन से सवाल किया सलमान के बारे में, और जब सवाल किया सलमान के बारे में, अब ये फ़ज़ाइल सलमान भी हैं खुद अहले बैत के फ़ज़ाइल भी हैं, सवाल किए सलमान के बारे में तो मौलाए मुत्तकियान ने क्या कहा कि मा तकुल, मैं उस शख्स के बारे में क्या कहूँ, मा अकुल मैं उसके बारे में क्या कहूँ कि खोले का मिन तीनती ही,
कि उस मट्टी से खल किया गया जिस मट्टी से हमें खल किया गया। वरूहू बे रूह है जी, उसकी रूह हमारी रूह के साथ मुलहक कर दी गई। और खस्सल्लाहुल इल्म अल अव्वल वल आखर, परवरदिगार आलम ने उसके साथ इल्म अव्वल और इल्म आखर को मखसूस कर दिया। ऐसा इल्म के जिसका जाहिर भी उसे सिखाया गया, जिसका बातिन भी उसे सिखाया गया, जिसको अलानिया भी सिखाया गया, जिसको पोशीदा भी सिखाया गया। सलमान वो है कि जिसकी तीनत, जिसकी मट्टी को खल किया गया हमारी मट्टी से, जिसकी रूह हमारी रूह के साथ मरबूत रही। खुदा ने उसे इल्म अव्वल भी दिया, इल्म आखिर भी दिया, जाहिर का इल्म भी दिया, बातिन का इल्म भी दिया, छुपा हुआ इल्म भी दिया और अलानिया इल्म भी दिया। और उसके बाद ये जुमला का जो अमीरुल मोमिनीन का इंपॉर्टेंट तरीन जुमला है, लकद हज़रत रसूलिल्लाह, मैं पैगंबर की खिदमत में मौजूद था। व सलमान उबैन यदई, सलमान पैगंबर के सामने थे। फ़दखला अराबी, एक शख्स दाखिल हुआ पैगंबर की खिदमत में। फनहा अनहु व जलसा, उसने सलमान से अपने दामन को बचाया और बैठ गया। सलमान से दामन को बचाना था और बैठना था। फ़ग़ज़ब रसूलुल्लाह, पैगंबर गुस्से हुए और इतना गुस्से हुए कि पैगंबर की आंखों में लाल तारे आ गई, यानी पैगंबर की आंखें लाल हो गई, सुर्ख हो गई। और पैगंबर ने एक मरतबा जुमला कहा, अतुनाही, क्या तू उस शख्स से अपने दामन को बचा रहा है कि जिसको तूने देखा है, तुझे मालूम है कि ये कौन से शख्स है? अतुनाही अराबी, ए अराबी, तू अपने दामन को उससे बचा रहा है जिसके बारे में पैगंबर को जब भी वही आती है, जबराइल आता है तो इस शख्स के लिए परवरदिगार सलाम भेजा करता है, इसके लिए परवरदिगार सलाम भेजा करता है। और उसके बाद ये जुमला फरमाया कि याद रखो ए अराबी, ये सलमान वो है कि जिसने इस पर जुल्म किया। फमन जफा सलमान फकत जफानी, जिसने इस पर जफा की उसने मुझ पर जफा की। और उसके बाद ये जुमला कहा, फमन करबहू करबनी, जिसने इसे करीब किया उसने मुझे करीब किया। फमन बाअदहू बाअदनी, जो इससे दूर हुआ वो हमसे दूर हो गया। वला युगल्लितुन्ना अला सलमान, याद रखो किसी गलत फहमी के अंदर नहीं रहना सलमान के बारे में। सलमान खुदा का वो दरवाज़ा है कि जिसको परवरदिगार आलम ने मोमिन और मुनाफिक के लिए रखा है, मोमिन और मुनाफिक के लिए रखा है। सलमान वो दरवाज़ा है कि जिसको परवरदिगार आलम ने रूए ज़मीन पर रखा है। और फिर पैगंबर ने इशाद फरमाया कि सलमान वो सलमान है कि जिसको परवरदिगार आलम ने इल्म मनाया, इल्म बलाया दिया है। और इसमें आज़म को सलमान के साथ मखसूस किया है कि सलमान मिन्ना अहलल बैत, सलमान हम अहल बैत में से है। ये वो सलमान फ़ारसी या सलमान मुहम्मदी की ज़ात है कि सलमान ने अपनी ज़ात को अहल बैत की ज़ात के लिए फ़ना किया है। ये देखा कि अहल बैत क्या चाहते हैं। और ऐसा कब से है, सलमान मोहम्मदी की तारीख को उठाकर देखिए, बाज़ रवायतें 285 साल, बाज़ रवायतें 350 साल की ज़िंदगी पाई। और मज़हब के एतबार से मसीही थे, बहुत सारे लिखते ज़रदश्ती। छठे इमाम का जुमला है कि सलमान किसी भी लम्हे दीन हनीफ से हटे नहीं हैं, किसी न किसी नबी की शरीयत पर बाकी थे। और ये जुमला कब कहा है छठे इमाम ने, अबू बसीर जैसा साबी मौजूद है, बिहारुल अनवार की रिवायत, अबू बसीर जैसा साबी मौजूद है, मौला की खिदमत में बैठा हुआ था, यहाँ तक कि जाफर तैयार और हज़रत सलमान फ़ारसी की बात हुई। हज़रत जाफर तैयार का किरदार किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। आले जाफर की कुर्बानी करबला के मैदान के अंदर लोगों ने पढ़ी भी है, सुनी भी है। अब्दुल्ला इब्ने जाफर तैयार इन्हीं के बेटे हैं, शहीद हुए जंगे मौता के अंदर, बाजू काट दिए गए, परवरदिगार आलम ने इन्हें जन्नत के अंदर पर अता किए हैं। और इसी की मिसाल चौथे इमाम ने उस वक्त दी कि जब अपने चचा का तस्करा किया कि रहमल्लाहु अम्मी अल अब्बास, खुदा रहमतें नाजिल करे मेरे चचा अब्बास पर, वलकद आथरा व अबला, कि उन्हें इस तरीके से आजमाया किया, परवरदिगार आलम ने ऐसा इम्तहान किया, हत्ता कुतअत यदा हो, यहाँ तक कि उनके बाजू काट दिए गए। फअब्दलहुमा, तो परवरदिगार आलम ने इन बाजुओं के बदले में उन्हें पर अता किए हैं कि जिन परों के साथ वो जाफर तैयार के साथ महवे परवाज़ होते हैं जन्नत के अंदर। तमाम मलाइका, तमाम शहदा रश करते हैं अबुल फजल की ज़ात को देखकर। तो जाफर तैयार किसी दारू के मोहताज नहीं है। अबू बसीर बैठे हैं छठे इमाम के सामने, तस्करा हुआ हज़रत सलमान का और हज़रत जाफर तैयार का। और किसी शख्स ने जुमला कोट किया और अबू बसीर ने मौला से कहा कि मौला ये बताइए कि लोग फजीलतें देते हैं कुछ लोगों को कुछ लोगों पर, मौला ये बताइए कि सलमान इनकी फजीलत क्या है।
जाफर तैयार की तो बहुत सारी फजीलतें हैं, सलमान की फजीलत क्या है? आया सलमान को बास पर फजीलत है या बास पर फजीलत नहीं है दूसरे साहब में से? इमाम फरमाते हैं कि रिवायत कहती है कि मौला का चेहरा मुतगैर हुआ और मौला ने कहा कि देखो सलमान के बारे में कोई भी बात करने से पहले सोचा करो। फरमाया सलमान वो है कि परवरदिगार आलम ने जअलहुल्लाहु अलवियन बाद इनकाना मजूसियन, कि परवरदिगार आलम ने, एक रिवायत का टुकड़ा है, या बाद इनकाना मसीहियन, कि परवरदिगार आलम ने उसे उस वक्त अलवी बनाया कि जबकि वो मजहब के अतबार से दूसरा था। जअलल्लाहु कुरैशियन व इनकाना फारसियन, परवरदिगार आलम ने उस वक्त उसे कुरैशी बनाया कि जब वो फारस से ताल्लुक रखता था। और फिर मौला ने कहा कि सलमान वो है कि जो परवरदिगार आलम का दरवाज़ा है रूए ज़मीन पर, जो सलमान का इनकार करे गोया उसने कुफर इख्तियार किया, जो सलमान से मोहब्बत करे उसने ईमान का इजहार किया। यह छठे इमाम का जुमला है हज़रत सलमान के बारे में। और फिर जुमला इरशाद फरमाया कि जाफ़र के लिए शान अलग शान है, सलमान की शान अलग शान है। और फिर मौला ने इरशाद फरमाया कि याद रखो परवरदिगार आलम ने इस्मे आज़म को सलमान को वदियत किया था कि सलमान जब कोई जुमला कहता था परवरदिगार एक मलक को कान लगाकर सलमान के पास खड़ा कर दिया करता था कि सलमान जो कहता जाए वो काम होता चला जाए, सलमान जो काम कहता जाए वो होता चला जाए। ये सलमान की ज़ात अक़दस है असहाब अमीरुल मोमिनीन में से। और ये सलमान पैगाम देते हुए नज़र आते हैं किस चीज़ का? मोहब्बत अली इब्न अबी तालिब का, विलायत अली इब्न अबी तालिब। एक मत दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। कि वो सलमान है जो मोहब्बत अहले बैत का पैगाम देते हुए नज़र आते हैं। कब नज़र आते हैं? बेशुमार मकामात तारीख ने लिखे हैं। एक मत दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। कि खुद बिहारुल अनवार की रिवायत अलैहि सलाम कि सलमान मौजूद है पैगंबर की खिदमत के अंदर, और पैगंबर की खिदमत में मौजूद होना है बहुत ही मशहूर और मारूफ रिवायत है कि पैगंबर की खिदमत में मौजूद हैं। और एक मरतबा पैगंबर ने एक मरतबा सवाल किया कि तुम में से कौन है कि जो हर रोज़ रोज़ा रखता है सियाम दहर, तुम में से कौन है कि जो रातों को क़याम करता है, जो रात भर जाकर इबादत करता है, तुम में से कौन है कि जो रोज़ाना की बुनियाद पर कुरान ख़त्म करता है? कोई शख्स खड़ा नहीं हुआ, सलमान खड़े हुए। और जब सलमान खड़े हुए तो कहा या रसूल अल्लाह मैं कुरान भी रोज़ ख़त्म करता हूँ, या रसूल अल्लाह रोज़ाना रात को जाकर इबादत भी करता हूँ, या रसूल अल्लाह रोज़ाना की बुनियाद पर रोज़े भी रखता हूँ। सलमान ने जुमला कहा। अब रिवायत के जुमले कि कुछ असहाब खड़े हुए और पैगंबर की खिदमत में जुमला कहा कि या रसूल अल्लाह हमने देखा है कि सलमान बाज़ औक़ात बहुत फारिग होता है, नमाज नहीं पढ़ रहा होता, हमने देखा है कि खाना भी खा रहा होता है, हमने देखा है कि रात को सो भी रहा होता है। या रसूल अल्लाह ये तो सरीहन किज़्ब है। पैगंबर ने कहा कि तुम उसी से सवाल करो, सल हो अनिल लुकमान, मेरी उम्मत के लुकमान से सवाल करो। एक मरतबा सलमान को बुलाया और सवाल किया, ए सलमान हमने तुम्हें देखा है खाना खाते हुए, ए सलमान हमने तुम्हें देखा है कि तुम दिन का आलम था खाना खा रहे थे, रोज़ा तो था नहीं। सलमान हमने तुम्हें देखा है रात को सोते हुए, सलमान हमने तुम्हें देखा है इबादत नहीं कर रहे थे, हमने तुम्हें देखा कि पूरा पूरा दिन साथ में बैठे हुए थे लेकिन तुमने कुरान करीम की तिलावत नहीं की थी, क्या सबब है कि सारी बातें कर रहे हो? क्या मैंने रसूल से ही सुना है मंजा अबिल हसनत फलह अशुर अम्सालिहा, कि जो एक नेकी के साथ आए, कुरान करीम की मशहूर मारूफ आयत है, उसको परवरदिगार आलम एक नेकी के बदले में 10 अता किया करता है। बस मैं महीने के अंदर 3 रोज़े रख लिया करता हूँ, माह मुबारक रमज़ान में तो वैसे ही वाजिब है, बकिया महीनों के अंदर 3 रोज़े रख लिया करता हूँ, परवरदिगार एक रोज़े के बदले में 10 रोज़े का सवाब देता है, महीने में 3 रोज़े रख के 30 रोज़ों का सवाब हासिल कर लेता हूँ, लिहाजा सियाम दहर करता हूँ, यानी हर रोज़ गोया रोज़ा रख रहा होता हूँ। मैंने पैगंबर से सुना है कि जो रात भर इबादत करना चाहता है बावजू होकर रात को सो जाए, अगर बावजू होकर सोता है परवरदिगार पूरी रात इबादत का सवाब दिया करता है। और फिर मैंने पैगंबर से ही सुना है
कि ए अली तेरी मिसाल, अब ज़रा गौर कीजिए, सलमान पैगाम दे रहे हैं और पैगाम के अंदर अली इब्न अबी तालिब का तज़किरा ज़रूर मौजूद है कि मैंने पैगंबर से सुना है कि या अली तेरी मिसाल कुरान के अंदर गोया ऐसी है कि जैसे सूरह मुबारक इखलास की मिसाल, कि जिसने एक मरतबा पढ़ा उसने एक तिहाई कुरान को ख़त्म किया, जिसने दो मरतबा पढ़ा उसने दो तिहाई कुरान को ख़त्म किया, और जिसने तीन मरतबा पढ़ा गोया उसने पूरे कुरान को ख़त्म किया। और फिर जुमला का मन अहबका बिलिसान ही, ए अली जिसने ज़बान से तेरी मोहब्बत का दावा किया उसने एक तिहाई ईमान को मुकम्मल किया। मन अहबका बिलिसान ही वकल्ब ही, जिसने तुझसे मोहब्बत की ज़बान के ज़रिए से और दिल के ज़रिए से उसने दो तिहाई ईमान को मुकम्मल किया। और उसके बाद एक जुमला कहा, मन अहबका बिलिसान ही वकल्ब ही व नसरा बियद ही, और उसने अपने हाथों से तेरी मदद की गोया उसने पूरे ईमान को मुकम्मल किया। तो मैं तीन मरतबा सूरह मुबारक इखलास की तिलावत कर लिया करता हूँ, परवरदिगार मुझे पूरे कुरान का सवाब इजाज़त कर दिया करता। सलमान का किरदार है कि सलमान ने अपनी ज़ात को कभी अली इब्न अबी तालिब की ज़ात पर फौकियत पर नहीं दी। हमेशा का किरदार है, जो तारीख बताती है कि सलमान कौन है जिसने हकीकी मानों में इत्तेबा और इताअत का पैगाम दिया है, इत्तेबा और इताअत का पैगाम दिया है। मस्जिद कूफा है, बस इसी मकाम से मैं मंजिल मसाइब पर आ जाऊँगा। मस्जिद कूफा है, खुदा आप सबको ज़ियारत कराए। अमीर कायनात के घर से लेकर मस्जिद कूफा का फासला आपने देखा है, बहुत ज़्यादा नहीं है। लोगों की ख्वाहिश होती थी कि कभी कोई ऐसा मौका बन जाए कि अमीर कायनात के पास जाकर बैठे और साथ में सलमान ना हो, साथ में सलमान ना हो। लिहाजा लोग तलाश करते थे कोई ऐसा मौका कि सलमान साथ में मौजूद ना हो, कभी ऐसा मौका मिल जाए। एक दिन देखा, दिन नमूदार हुआ, रात की तारीकी आई, बारिश होना शुरू हो गई। बारिश का आना था कि कीचड़ जमा हो गया। लोगों ने देखा अमीर कायनात अपने घर से निकले हैं, मस्जिद कूफा में दाखिल हुए, मस्जिद कूफा में दाखिल हुए। और जब मस्जिद कूफा में दाखिल हुए तो कीचड़ के अंदर अमीर कायनात के कदम मुबारक सिफ्त होते हुए नज़र आए, कदमों के निशान जम गए उस पानी या उस कीचड़ के अंदर के जहाँ पर मौलाए कायनात ने अपने कदम रखे थे। अब लोग ये देख रहे थे कि अली इब्न अबी तालिब के पीछे कौन कौन जाएगा। कुछ देर के बाद मस्जिद की तरफ रवाना हुए कि शायद आज अली तन्हा मिल जाए, और मस्जिद के रास्ते में देखते गए कि कितने कदम नज़र आ रहे हैं। एक ही कदम नज़र आया जो अली इब्न अबी तालिब का कदम था, एक ही निशान नज़र आया जो अली इब्न अबी तालिब के कदमों का निशान था। मस्जिद के अंदर पहुँचे, मस्जिद के अंदर पहुँचे तो देखा कि अली भी बैठे हुए हैं, सलमान भी बैठे हुए हैं। सलमान को देख कर चौंक गए और एक मरतबा सवाल किया, अनज़ला मिनस समा, क्या आसमान से उतरे हो? अरफ़अत मिनल अर्ध, ये ज़मीन से निकल कर ऊपर आए हो? सलमान ने कहा, क्यों कर ऐसा सवाल कर रहे हो? क्या इसलिए कि हम जहाँ से आए वहाँ पर एक ही कदम का निशान था और वो अली के कदम का निशान था। अगर तुम आए होते तो तुम्हारे कदमों के निशान भी होते, या तो तुम मस्जिद में पहले से बैठे हुए थे, या बाद में आए हो तो कैसे आए हो? आसमान से नाजिल हुए या ज़मीन से बरामद हुए? तुम्हारे कदमों के निशान तो नजर नहीं आए। सलमान ने कहा, ना मैं पहले से बैठा हुआ था, ना मैं आसमान से उतरा हूँ, ना ज़मीन से निकला हूँ, मैं अली के बाद ही आया हूँ। क्या हमें यकीन ही नहीं आता? हमें यकीन ही नहीं आता, इसलिए नहीं आता कि ज़मीन पर एक ही कदम का निशान था, वो अली के कदमों का निशान था। तुम कहाँ से आ गए? क्या यही तो फ़र्क है तुम में और मुझ में? यही तो फ़र्क है कि तुमने और मुझ में, तुम अलग कदमों को ढूंढ रहे थे, मैंने देखा जहां अली के कदम है वहीं पर कदम रखता हुआ आ जाऊं, क्योंकि ये वो निशान है जो मुझे गुमराही की जानिब नहीं लेकर जाने वाले, निशान है जो मुझे गुमराही की जानिब लेकर नहीं जाने वाले। और ये अली की मोहब्बत ही मीज़ान और मेयार है कि जब मोहब्बत इस आलम के ऊपर हो तो फिर अली इब्न अबी तालिब की ज़ात अक़दस वो ज़ात अक़दस है कि सलमान जब मदाइन के गवर्नर मुकर्रर किए जाते हैं, इस दुनिया से रुखसत होते हैं, दिन नमूदार होता है, आते हैं मस्जिद नबवी के अंदर और ये जुमला कहते हैं कि अब मैं जा रहा हूँ मदाइन की जानिब। वक्त का हाकिम खलीफा ये सवाल करता है कि कफन लेकर चले जाइए, क्या इसकी ज़रूरत नहीं है? मदीने से बाहर निकलते हैं, मदाइन पहुँचते हैं, सलमान के जनाजे की तशरी करते हैं, तकबीर पढ़ते हैं, नमाज जनाजा को पढ़ाते हैं, दफनाते हैं सलमान को,
रिवायत के जुमले हैं कि 70,000 मलाइका सलमान के जनाजे के अंदर शरीक हुए हैं और ख़ुद अली इब्न अबी तालिब मदाइन पहुँचे हैं ज़ाती तौर पर इस जनाजे की तशरीह के लिए, इस जनाजे को दफनाने के लिए। ख़ुद वाक़ियात तारीख ने दर्ज किए हैं कि जब सलमान के जनाजे को गुसल दिया है, सलमान का जनाजा तैयार हुआ है, सलमान ने अली इब्न अबी तालिब के चेहरे को देखा है, मुस्कुराए हैं। एक मरतबा मौला ने कहा, सलमान जिस कैफियत में हो उसी में वापस लौट जाओ। ये अली इब्न अबी तालिब की वजूद की बरकत है कि सलमान ने मौला का दीदार उस वक्त भी किया है। सलमान की मोहब्बत अली इब्न अबी तालिब से और अली इब्न अबी तालिब की मोहब्बत सलमान से। अस्सलमान मिन्ना अहलुल बैत, सलमान हम अहले बैत में से है। अब मैं यहाँ पर एक जुमला अर्ज़ करूँ कि अली इब्न अबी तालिब की मोहब्बत है अपने एक मुहिब से, अपने एक चाहने वाले से और सलमान जैसी हस्ती से कि सलमान इस दुनिया से रुख्सत होते हैं, अमीर कायनात दफनाने के लिए जाते हैं। जब अली की मोहब्बत अपने मुहिब से ऐसी है कि एक मुहिब दुनिया से रुख्सत हो तो अली इब्न अबी तालिब उसके जनाजे को दफनाने के लिए जाते हैं, तो क्या सैयद सज्जाद ने अपने बाबा के जनाजे को महसूस नहीं किया होगा? तारीख लिखती है कि ये सैयद सज्जाद की ज़ात अक़दस वापस लौटी है, और कब लौटी है? जब काफिला उसरा चला जा चुका करबला से, बनी असद वाले आए हैं और बनी असद वाले आकर लाशों को दफनाना चाहते हैं। जब लाशों को दफनाना चाहते हैं अजीज़ों, लाशों की पहचान दो तरीक़ों से होती है, या तो उनके चेहरे और उनकी शनाख्त के लिए सर मौजूद हों, या उनके लिबास मौजूद हों कि जिन लिबासों के ज़रिए से उनकी शनाख्त की जा सके। सर तमाम के तमाम नोके सिना पर बुलंद किए जा चुके हैं, लाशें ऐसे पामाल किए जा चुके हैं कि अब पहचान में नहीं आता कि कौन सा जनाजा किसका जनाजा है। यहाँ तक कि बनी असद वालों ने जब तमाम जनाजों को देखा है, एक मरतबा एक गढ़े को खोदा है जिसको हम गंजे शहीदा कहते हैं, और जनाजों को डालना चाहते थे कि एक मरतबा कूफे की राह से एक सवार आ रहा है और ये जुमला कह रहा है, ए बनी असद वालों ठहर जाओ, मैं तुम्हें बताता हूँ कि कौन सा जनाजा किसका जनाजा है। और एक मरतबा बनी असद वालों को रोक कर ये जुमला कहा है, अरे देखो ये मेरे चचा हबीब का जनाजा है, अरे देखते नहीं सीने में से कलेजा निकला हुआ है, मेरे अली अकबर का लाशा है, देखते नहीं छोटा सा जनाजा है, ये मेरे अली असगर का लाशा है, अरे देखते नहीं हो, अरे ये टुकड़े टुकड़े जनाजा है, मेरे कासिम का लाशा है। यहाँ तक कि एक मरतबा गिरिया करना शुरू किया और ये जुमला कहा, अरे देखते नहीं जिस्म पर कोई हिस्सा ऐसा नहीं है जिस पर जख्म ना हो, ये मेरे बाबा हुसैन इब्न अली का लाशा है। एक एक जनाजे को पहचान करवा के एक मरतबा अपने अपने मकाम पर दफनवाया है, और उसके बाद जब बनी असद वाले पीछे हटने लगे, एक मरतबा जुमला कहा है, बनी असद वालों ठहर जाओ, ऐ बनी असद वालों ठहर जाओ, एक जनाजा बाकी है, चलो मेरे साथ फुरात के किनारे चलो। और जब फुरात के किनारे चले हैं, एक मकाम से एक बाजू को उठाया है, दूसरे मकाम से दूसरे बाजू को उठाया है, यहां तक के सरकार वफा के जनाजे के पास पहुंचे हैं, कब्र को तैयार किया है, सरकार वफा के वजूद अकदस को एक मरतबा कब्र में उतारा है, और बनी असद वालों से कहा, बनी असद वालों थोड़ा दूर हो जाओ। बनी असद वाले पीछे हटे हैं, रावी कहता है काफी देर हो गई, मैंने देखा मेरा मौला कब्र से बाहर ना आया, मैं करीब गया कि देखूं कहीं गश ना आ गया हो, जब मैं करीब जाके देखा मैंने देखा सैयद सज्जाद का सर है, अबल फजल का सीना है, चचा के सीने पर सर रखकर मेरा मौला इस अंदाज से फरियाद कर रहा है, ऐ मेरे गयूर चचा, आप शाने कटा के करबला के मैदान में सो गए, ये सैयद सज्जाद है जो माओ बहनों के साथ बाजारों और दरबारों में जा रहा है, मुनादी निदा दे रहा है, अली और फातिमा की बेटियां है, तमाशा देखो, ये आले रसूल है जिनको असीर बना कर लाए। हमारे इस कलील तबसुर को अपनी बारगाह में शरफ कबूलियत अता फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार, हम सब के गुनाह ने कबीरा और सगीरा की मगफरत फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार, हमारे मरहूमीन के गुनाह ने कबीरा और सगीरा की मगफरत फरमा। परवरदिगार, हम नाकस हैं, हमारी इबादतें नाकस हैं, तू कामिल है, तेरी कुदरत कामिल है, अपनी कुदरत कामिला से हमारी इबादत नाकस आप अपनी बारगाह में शरफ कबूलियत अता फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार, तेरी बारगाह में दुआ करते हैं ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदक़े में जो जो मोमिन जो जो हाजत लेकर आया है उसकी तमाम जायज़ शरई हाजात को पूरा फरमा, जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार, तेरी बारगाह में इल्तिजा करते हैं जो बेरोज़गार होने पर सर रोज़गार फरमा, जो बरसर रोज़गार है उनके रिज़्क़ हलाल व तय्यिब में कुशाद की इनायत फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार, जो औलाद है उन्हें औलाद सालिहा इनायत फरमा, जो साहिबान औलाद है उन्हें औलाद की सही तरबियत करने की तौफीक इनायत फरमा।
इंतकाम करबला लेने के लिए अपनी आखिरी हुज्जत इमाम ज़माना अज्जल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ़ को इज़्ज़ ज़ुहूर अता फ़रमा, हमें उनके अवान अंसार में शुमार फ़रमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना बिहक़ मुहम्मदिन व अहले बैतिही अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन। एक मरतबा सूरह मुबारका अलहम्द और तीन मरतबा सूरह मुबारका इख़लास। मरहूमा नरगिस अब्बास राजानी और राजानी ख़ानदान के तमाम मरहूमिन, जितने मोमिनीन यहाँ पर मौजूद हैं उनके तमाम मरहूमिन को शामिल करते हुए, तमाम शहदाए मिल्लत जाफरिया को शामिल करते हुए, खुसूसन अल्लामा तालिब जौहरी, अल्लामा मुंतज़िर अब्बास नक़वी और जितने मरहूम मराजीन कराम हैं उन तमाम को शामिल करते हुए, एक मरतबा सूरह मुबारका फ़ातिहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिके यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम ग़ैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलाद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद। اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين ماتم حسين।